हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप YouTube के लिए क्लिक साउंड और ये बेल आइकन वाला साउंड वो कहाँ से फाइंड कर सकते हैं। बिल्कुल फ्री वेबसाइट है दोस्तों। चलो इस वीडियो को शुरू करते हैं। आपको गूगल पे जाना है, लिखना है क्लिक साउंड फॉर यूट्यूब, फिर नीचे जाना है। नीचे स्क्रॉल करते हुए आपको ये वाला पर क्लिक करना है। साइट पर क्लिक करने के बाद आप इस वाले पेज पर आएंगे। आपको यहाँ नीचे स्क्रॉल करते जाना है और थोड़ा सा आगे चलने के बाद आपको यहाँ माउस क्लिक का आइकन दिखेगा। वहाँ पर आप उसको प्ले करके देख सकते हैं। नीचे सब्सक्राइब बेल साउंड, उसके नीचे सेंसर रिवाइंड, इसको आप प्ले करके देख सकते हैं। और आपको ये जो 3 डॉट दिख रहे हैं साइड में, आपको इसको क्लिक करना है और ऊपर आपको डाउनलोड का ऑप्शन दिख रहा है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। ईज़िली ये फ्री और डाउनलोड हो जाएगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। शुक्रिया।